मैं बसंत गुलाबी कंट्रोल रूम में जबलपुर मध्य प्रदेश में मिमिक्री आर्टिस्ट कॉमेडियन कलाकार बॉलीवुड। देखो हम तरह तरह के डुप्लीकेट आवाज निकालते भाई। देखो शाहरुख खान क्या बोलता है, ए बाबा एक करोड़ में तुमसे प्यार करता नहीं, 2024 से प्यार करता है, ए बाबा इस वीडियो को लाइक कर, शेयर कर। ए मिथुन चक्रवर्ती, मैं कसम अगर 2024 में मेरा नाम रोशन न किया तो मेरा नाम बसंत बला भी नहीं किया। ओए 2024 का जमाना है, नया वर्ष लाएगा, देश का क्रांति लाएगा, कोई शक है क्या? भैया मोदी मित्रों 2024 पे एक नया धमाका लेकर आ रहा हूँ मित्रों। मैं कोशिश करता हूँ 2,000 रुपये डाला किसानों के खातों में मित्रों। अब मैं चाहता हूँ मैं भी आराम से जी सकता हूँ और जनता भी आराम से जी सकता है मित्रों। और भाई और बहनों कोशिश करते हैं आपका बटन साहब। अरे देखा भाई साहब, देखा 2024 है, 2024 नया वीडियो लेकर आया है। जरा इस बात को गौर करिए भाई है, जरा सोचिए। रस्ते हम तुम्हारे बाप लगते नहीं, हम तुम्हारे बाप हैं, जरा सोचिए। चैनी लेबर मर करा देखा बाबा, ये मोटी मोटी गोड़ी, बड़ी बड़ी गोड़ी, लप लप दिया करा हाजों को देखा बाबा, करा हाजों को देखा। नैनी पेट कर अच्छे है मैं कसम, मेरे टकले हो गए मैं कसम। 24,000 में 2024 अवध में टकला हो गया। अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है, ये कॉमेडी लाइक है, कॉमेडी लाइक है। अच्छा है मैं कसम, अच्छा है। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, लाइक करो भैया। अच्छा है, अच्छा है, थू थू थू, अच्छा है, थू थू थू, अच्छा है। और जैसे सुन रेडी साहब कल चलम्बा थर्सडे पे चलत बस कल हो सकता है 2024 है। एक वीडियो को लाइक कर सकते हैं और हम चाहते हैं सोशल मीडिया तक पहुंचाएंगे बॉलीवुड कॉमेडियन कलाकार बॉलीवुड। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। बसंत गुलाबी कंट्रोल से जबलपुर मध्य प्रदेश।